الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف أو كما قال عليه الصلاة والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم بزرگ و عزیز ساتھیوں اللہ نے ہم سب کو اس دنیا کے اندر امتحان کے لیے بھیجا ہے اللہ نے ہم سب کو اس دنیا کے اندر قیام کے لیے نہیں بھیجا ہے ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں بھیجا ہے بلکہ دنیا میں ہمارا ٹھکانہ عارضی ہے دائمی نہیں ہے اسی لیے یہ لفظ مشہور ہے اور اس پر سب کا یقین بھی ہے کہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں موت کسی کو بھی کبھی بھی کہیں بھی آ سکتی ہے یہ لفظ موت ایسی چیز ہے جو انسان کو بار بار متنبہ کرتی ہے کہ تمہارا ٹھکانہ اس دنیا کے اندر دائمی نہیں ہے بلکہ دائمی کیا ہوتا تمہیں اتنا بھی نہیں معلوم ہے کہ تم اس دنیا کے اندر کتنے برس کتنے سال رہو گے دنیا میں بسنے والا چاہے مسلمان ہو چاہے مسلمان نہ ہو کسی بھی قوم کا کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تو 60 سال رہوں گا میں 100 سال رہوں گا بلکہ مسلمان غیر مسلم اس معاملے میں سب برابر ہے کسی کو معلوم نہیں موت کس کو کب آئے گی اور ایک کو موت آتی ہے تو دوسرے کو بتلاتی ہے کہ تجھے بھی آئے گی کب آئے گی تجھے خود پتہ نہیں ساتھ میں یہ پیغام بھی دیتی ہے کہ یہ دنیا تیرے رہنے کی جگہ نہیں ہے جو چیز اللہ دنیا میں بناتے ہیں اس میں رد و بدل تبدیلی ہوتی ہے اور جس چیز میں تبدیلی ہوتی ہے وہ کبھی بھی فنا ہو جاتی ہے ہمیشہ نہیں رہتی ہے اسی لیے ہم اپنی ذات میں خود دیکھتے ہیں وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ اللہ کہتا ہے تم خود اپنے اندر غور کرو تو ہم خود اپنے اندر دیکھتے ہیں بچپن میں جب ہماری پیدائش ہوتی ہے انسان کی خود ہماری تو ہمارے منہ میں دانت نہیں ہوتے ہمارے چہرے پر بال نہیں ہوتے ہمارے بدن میں طاقت نہیں ہوتی اللہ وقتاً فوقتاً اس میں تبدیلی لاتے ہیں ایک سال کا ہوتا ہے دانت آنا شروع ہو جاتے ہیں پھر ایک سال کا ہوتا ہے چلنا شروع کر دیتا ہے اس کے بدن میں تغیر آتا ہے پھر اور بڑا ہوتا ہے تو اس کی عقل سمجھ کام کرنا شروع کر دیتی ہے اچھے برے کو تمیز کرنے لگتا ہے تو یہ تغیر آدمی کی ذات میں ہو رہا ہے حتیٰ کہ وہ جوان ہوتا ہے تو اب چہرے پر بال نکل آتے ہیں کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے چہرے پر بال نہ نکلیں لیکن وہ اس پر قابو نہیں پا سکتے اس لیے کہ ان کا بدن اس پر مکمل کنٹرول اختیار اللہ کو حاصل ہے عارضی اختیار اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے کہ اپنی مرضی سے جو چاہو کرو لیکن اس کی مثال جیسے حضرت علی کے بارے میں مشہور ہے کہ ایک پیر آدمی اپنے ارادے سے اٹھا سکتا ہے دوسرا نہیں اٹھا سکتا دوسرا اٹھائے گا تو گر جائے گا تو ایسے ہی میرا اور آپ کا اختیار ہے کہ اللہ نے ہمیں جزوی اختیار دیا ہے دنیا کے اندر تو ہمارے بدن پر اللہ تغیر لاتے ہیں بال اگتے ہیں پھر اس کے بعد سر کے بال ہوں داڑھی کے بال ہوں بدن کے بال ہوں اس میں اور تغیر آتا ہے کہ وہ سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں
तो पूरी दुनिया का निज़ाम ऐसे ही तगैर पज़ीर है, बदलते रहती है। दरख्त की मिसाल ले लो, छोटा सा होता है, उसको लगाओ बड़ा होता है, फिर वो उसकी उम्र लंबी होती है, बूढ़ा हो जाता है, सूख कर फना और ख़त्म हो जाता है। इमारत की मिसाल ले लो, जब से दुनिया बनी है कोई इमारत दुनिया में ऐसी नहीं है जिसको दुनिया वाले कह दें कि ये तामीर जब से दुनिया बनी है तब से जैसी की वैसी है। आज की खुशनुमा बिल्डिंगें, इमारतें, किले कल के खंडरात हैं। कल ज़माने गुज़िश्ता के अंदर जो किले और इमारतें जिनकी लोग तफरीह किया करते थे, देखने जाते थे इमारतें, आज के हमारे इस ज़माने में वो खंडर बने हुए हैं कि लोग रात में वहाँ रहना पसंद नहीं करते, दिन में तन्हा जाना पसंद नहीं करते कि वहशत महसूस होती है। तो ये तगैर है ज़माने के अंदर। ऐसी दुनिया की तमाम चीज़ें ले लो आप, सब में तगैर है। इसीलिए अल्लाह ने रात और दिन में भी तगैर रखा है कि रात कभी बड़ी हो जाती है, कभी छोटी हो जाती है, दिन कभी बड़ा हो जाता है, कभी छोटा हो जाता है। मौसम में भी अल्लाह ने तगैर रखा है, मौसम एक जैसा कहीं नहीं रहता दुनिया के अंदर, कभी ठंड ज़्यादा पड़ती है, कभी धूप ज़्यादा पड़ती है, कभी गर्मी ज़्यादा होती है, कभी बारिश ज़्यादा होती है। ये अल्लाह मौसम को भी अदलते बदलते रहते हैं। तो पता ये चला कि मेरा और आपका और सारी इंसानियत का क़याम इस कायनात के अंदर उतना ही है जितना अल्लाह चाहते हैं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिया है, अल-कय्यिसु मन दाना नफ्सहु व अमिला लिमा बादल मौत। इस आरजी ज़िंदगी के अंदर अकलमंद होशियार वो आदमी है जो मरने के बाद की ज़िंदगी की तैयारी करे। ये फार्मूला यह किसी चीज़ है जिससे इस वक्त अक्सर इंसानियत गाफिल है। इंसानियत का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया कि गैर जो ईमान वाले नहीं हैं, चाहे यहूद हों, नसारा हों, मुशरिक हों, किसी और कौम को मानने वाले हों, किसी और मज़हब के मानने वाले हों, उन सब का अकीदा मरने के बाद का नहीं है। मुसलमान इनकी भी अक्सरियत इस अकीदे को मानती तो है लेकिन भुला दिया है, अमलन इसकी तैयारी को तर्क कर दिया है। हालांकि आप कुरान पढ़ो, नबी का फरमान पढ़ो तो बार बार आपको ये बात मिलेगी कि इस दुनिया में तुम रहने के लिए नहीं आए हैं, इस दुनिया में तुम इम्तिहान के लिए आए हो। उसकी मिसाल हम आसानी से और समझ सकते हैं। जैसे इम्तिहान हॉल होता है, चाहे मदरसे में हो, कॉलेज स्कूल में हो, तो इम्तिहान हॉल के अंदर जो टाइमिंग रहता है वो मुख्तसर रहता है, 2 घंटे का इम्तिहान, 3 घंटे का इम्तिहान, कि पूरा साल इम्तिहान होता? किसी कॉलेज मदरसे में पूरा साल इम्तिहान होता नहीं, 2-3 घंटे का इम्तिहान। इम्तिहान का वक्त, टाइमिंग 2-3 घंटे। इसीलिए हदीस में आखिरत के मुकाबले में दुनिया का दिन और रात जो आदमी बसर कर रहे होंगे 60 साल 70 साल, आखिरत के मुकाबले में आधा दिन एक दिन भी नहीं होगा। उससे पूछा जाएगा दुनिया में कितना रहे, वो कहेगा एक दिन रहे या आधा दिन रहे। दुनिया में जो 60 70 साल या हजारों साल जिनकी उम्रें हुई उनसे कहा जाएगा कितना रहे तुम दुनिया में, तो यूँ नहीं कहेगा 60 साल रहे, क्या कह देगा, एक दिन थे हम दुनिया के अंदर या आधा दिन। तो एक आधा दिन का मसला है वो, लेकिन शैतान ने और नफ्स ने ऐसे गफलत में डाला मुझे और आपको कि हम दुनिया से दिल लगा बैठे, आखिरत को भुला बैठे। उनसे कहा जाए कि आखिरत है तो कहते हैं मुसलमान हाँ आखिरत तो है, इसमें कोई शक नहीं, कि फिर आखिरत की तैयारी क्या करे, कि आखिरत का मकान तुम्हारा तैयार है, कि आखिरत के ख़जाने तुम्हारे तैयार है। जैसे आदमी कहीं चाहता है हिजरत करना तो अपने साथ ले जाता, भाई मुझे अकेला पसंद नहीं आ रहा, अब मैं दूसरे शहर में शिफ्ट होता हूँ, तो खाली हाथ नहीं जाता, उसके पास जो ख़जाना है, बैंक बैलेंस है, जेवरात है, जो भी कीमती चीज़ें सब साथ में ले जाता कि वहाँ बेचेंगे, वहाँ मकान बनाएंगे, वहाँ रहेंगे।
और कुछ पहले ही वहाँ शिफ्ट हो जाते, पहले मकान बना लेते, सारी तैयारियाँ कर लेते, फिर उसके बाद यहाँ से वहाँ हिजरत कर लेते। आखिरत के बारे में हमारा यकीन ऐसा नहीं है, न हम आखिरत के कामों में आमाल करके ज़खीरा करते, नमाज की शक्ल में, सदक़ात की शक्ल में, अल्लाह के अहकाम की शक्ल में, कि हमें वहाँ जाना है, वहाँ अल्लाह तबारक व तआला आमाल की बदौलत सवाब दे रहे हैं। इसीलिए कुरान में जहाँ नमाज का हुक्म है, अहकाम पूरा करने का हुक्म है, उसके बाद एक लफ्ज़ आता है, लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, लहुम अजरुहुम, कि दुनिया में जो नेक अमल करते थे, हमने हुक्म दिया नमाज का पढ़ते थे, हमने हुक्म दिया नमाज का रोज़े का रखते थे, हमने हुक्म दिया ज़कात का अदा करते थे, हमने हुक्म दिया हज का वो करते थे, हमने हुक्म दिया अल्लाह के राह में खर्च करने का वो करते थे, हमने हुक्म दिया हुजूर की पैरवी का वो करते थे, पूरे दीन पर अमल करते थे, इसी हाल में मौत आई तो दुनिया के अंदर जो कुरान पढ़ने वाले हैं उनको अल्लाह बशारत दे रहे कि तुम्हारा ये सब ज़ाय नहीं हो रहा, तुम्हारे अकाउंट में आखिरत में महफूज हो रहा, हर शख्स को उसकी जन्नत, हर शख्स को उसका बदला उसके अमल के मुताबिक दिया जाएगा। वहाँ फिर शिकायत की गुंजाइश नहीं रहेगी, इसलिए कि अल्लाह जालिम नहीं है। यूँ नहीं कह सकता कोई ये क्या बात हुई कि अल्लाह ने फुलां को जन्नत के बड़े दर्जे दे दिए, फुलां को कम दे दिए, अल्लाह का इंसाफ नहीं है। अल्लाह कहेंगे नहीं, अपने आमाल तो देख, तेरा जितना हिस्सा उतना ही मिलेगा, तेरे बैंक में जितना बैलेंस जब तू निकालने जाएगा उतना ही मिलेगा। सब लाइन लगा के खड़े हुए अपना कार्ड लेकर, कोई 20 निकाल रहा, कोई लाख निकाल रहा, कोई 100 निकाल रहा, कोई इश्काल करता बैंक वाले पर कि कार्ड तो सब डाल रहे भाई, ये क्या इंसाफ ना इंसाफ ये कि हमारे उसमें 1,000 निकल रहे, उसके उसमें 10,000 निकल रहे, केस करो बैंक वाले पर। वो कहेगा पागल है, बेवकूफ़ है भाई, तेरे अकाउंट में जितना रहेगा उतना ही तो निकलेगा, चाहे तो है अकाउंट में 1,000 दोबारा 10,000 नहीं निकलेंगे। तो ऐसी कयामत के अंदर आदमी जितने आमाल लेकर जाएगा उसी के बकदर सवाब मिलेगा, ज़्यादा लेकर जाएगा ज़्यादा मिलेगा, कम लेकर जाएगा कम मिलेगा। उसी को कुरान ने बयान किया है कि वहाँ पछताएगा, बल्कि एक हदीस में है गैर तो गैर पछताएंगे, जहन्नम में जाने वाले पछताएंगे, ईमान वाले जन्नत में जाने वाले भी पछताएंगे। सहाबा ने पूछा ये क्या बात हुई, जन्नत में तो पछतावा है नहीं, पछतावा एक अजाब है, फिर कैसे पछताएंगे? फरमाएंगे वो कल्क और अफसोस थोड़ी देर के लिए उनको ये होगा, काश दुनिया के अंदर एक लम्हा भी अल्लाह की इताअत और अल्लाह के जिक्र के बगैर ना गुजरता। अल्लाह का जिक्र जो हदीस में है वहाँ पर अल्लाह की इताअत मुराद है, कि दुनिया के अंदर मेरी ज़िंदगी का एक लम्हा भी अल्लाह की इताअत के बगैर, अल्लाह के जिक्र के बगैर ना गुजरता। आज मैं देख रहा हूँ जिनका नहीं गुजरा उनको कितना मिल रहा। तो इसलिए अल्लाह ने बार बार समझाया है कि हर इंसान को मरना है, मरने के बाद की ज़िंदगी है, वहाँ की ज़िंदगी की तैयारी यहीं पर करना है। और उसकी तैयारी का आसान तरीका, सबसे आसान तरीका ये है कि हर मुसलमान, दुनिया का हर इंसान तौहीद और रिसालत पर आ जाए, अल्लाह को एक माने, अल्लाह को एक जाने, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम को अपनी ज़िंदगी का नस्बुल ऐन बना ले। नस्बुल ऐन का मतलब जैसे एक आदमी की फिक्र होती है कि मुझे बस कमाना है, मालदार बनना है, तो भूल जाता हो, सोना भूल जाता, खाना भूल जाता, दुनिया के ताल्लुकात भूल जाता, कि भाई तुम्हारा करते रहो, मुझे तो माल कमाना है, धुन लग गई उसको। तो एक दिन आता कमा लेता माल, एक आदमी को पढ़ने की धुन लग गई, नस्बुल ऐन बना लिया कि मुझे तो बस पढ़ना है, तो रात में भी पढ़ता है, दिन में भी पढ़ता है, जब वक्त मिला ट्रेन में भी पढ़ता है, जहाँ भी मौका मिला वहाँ पढ़ ही रहा कि मुझे पढ़कर अपना फ्यूचर बनाना है, तो पढ़ रहा है, कामयाबी मिलेगी। तो ऐसी एक मुसलमान को इन तमाम चीज़ों में रहते हुए अपना नस्बुल ऐन ये बनाना है कि मुझे तो हुजूर के तरीके पर चलना ही चलना है। ये नस्बुल ऐन नहीं बनाना है कि मुझे सिर्फ नमाज पढ़नी है, ज़कात देना है, जो जो मौली साहब बोलते रहते हर जगह, इसका नाम दीन मुसलमानों ने रख दिया, ये दीन नहीं है। दीन तो 24 घंटे का नाम है,
आज उम्मत जो गुमराही की तरफ गई है उसकी सबसे बड़ी वजह यही बनी कि किसी ने उम्मत को यह समझा दिया कि तुम 5 टाइम की नमाज पढ़ लो, रमज़ान में रोज़े रख लो, ज़कात दे दो, और पैसा मिले तो हज कर लो, और पैसा मिले तो गरीब को 2-5 रुपए दे दो, इसी का नाम दीन है। और इसी ने गुमराही फैला दिया, यही जुमले ने, इसका नाम दीन नहीं है। ये तो दीन का एक जुज और एक हिस्सा है। दीन नाम है पूरी तुम्हारी 24 घंटे की जो जिंदगी है वो हुजूर के तरीके पर चलना, बोलना, खाना, रहना, सहना, पहनना, ओढ़ना, बात करना, नरमी करना, गुस्सा करना, ये सब हुजूर के तरीके पर आ जाए। तुम्हारी बहादुरी हुजूर के तरीके पर, तुम्हारा आगे बढ़ना हुजूर के तरीके पर, पीछे बढ़ना हुजूर के तरीके पर, इसी में कामयाबी है। और जब उम्मत इससे हटेगी, और जितना हटेगी उतना नाकामी की तरफ जाएगी, तो पता ये चला कि मुसलमानों के जवाल और मुसलमानों की नाकामी की सबसे बड़ी वजह वो ईमान लाने के बाद हुजूर के तरीके से हट जाना है। मैं और आप सब हटे हुए अपने कारोबार में, अपनी पर्सनल लाइफ में, अपने मुआशरे, अपने घर में, अपने मुआमलात, अपनी मुआशरत में हुजूर की ज़िंदगी से हट गए हैं, तो अल्लाह ने गुमराही मुसल्लत कर दी। अल्लाह का कानून है, हुजूर के नबी के तरीके से हटोगे तो गुमराह हो जाओगे। तो हमें हुजूर के तरीके पर आना है। हुजूर के तरीके में से एक तरीका है शुजात और बहादुरी। आज हम इसी पर कुछ बात करेंगे। शुजात और बहादुरी ये हुजूर की एक आला और बहुत अजीम सिफत है। हर सिफत जो हुजूर के अंदर है वो अपने अंदर लाने की कोशिश। नमूना किसे कहते हैं? नमूना कहते हैं ये देखो और ऐसा बनाओ। तो अल्लाह ने कहा ये नबी है, ये देखो ऐसे बनाओ। सहाबा को कहा, सहाबा सब के सब वैसे बन गए। फिर नबी और सहाबा दोनों को उम्मत के सामने रख दिया, ये देखो और ऐसे बनो नमूना। तो नमूना बहादुरी भी के अंदर, हमारे ज़माने में बहादुरी किसे कहते हैं? नारे लगाने को बहादुरी कह देते हैं, या फिर बॉडी बनाने को बहादुरी कह देते हैं, किसी को मार देने का नाम बहादुरी कह देते हैं, बहादुरी नहीं है, शुजात नहीं है। शुजात अरबी का लफ्ज़ है। शुजात ये बना है, अल्लाह ने हर इंसान के अंदर एक कुव्वत रखी है, कुव्वत गज़ब। हमारी बॉडी, हमारा बदन जो है बहुत सी कुव्वतों का मजमूआ है, और वो सारी कुव्वतें अल्लाह ने डाली हैं, हमें और आपको उसका एहसास नहीं। मसलन एक कुव्वत है हमारी, जो अल्लाह ने एक कुआ की कुव्वत रखी अंदर के अंदर, वो कंट्रोलिंग जिसको कह लो अपनी ज़बान में, हम 12 पेशाब आया हुआ है लेकिन रोक के रखा, अभी रुक जाता ना जवानी में, अब बुढ़ापे के अंदर किसी किसी साहब का रुक नहीं रहा, बचपन में भी नहीं रुकता हो, इसलिए बच्चे कहीं भी कर देते, उनके अंदर वो कुआ जो बॉडी का सिस्टम अभी मजबूत नहीं हुआ, इसलिए उनको पाखाना आया तो कर देते, अम्मी से पूछते नहीं हो, पेशाब आया ऑटोमेटिक निकल जाता। ऐसे बड़े मियाँ हो गए, वो अल्लाह ने जो कुव्वत दी थी जवानी में वो कमज़ोर हो गई, पेशाब आया, वो बोल रहे हैं कि बेटा मेरे को लेके चलो तहारत खाने में, ले जा रहे हैं, रास्ते में पेशाब हो गया उनका कोई, इसलिए कि वो अल्लाह ने जो ताकत दी थी अंदर से वो कमज़ोर पड़ गई। तो अल्लाह, इंसान का बदन ये बेशुमार कुव्वतों का मजमूआ है। जैसे चखने की कुव्वत, आदमी में अल्लाह ने ताकत दी, आदमी चख लेता, पहचान लेता, तो ऐसे ही एक कुव्वत है, कुव्वत गज़ब, जिसका उर्दू तर्जमा होता गुस्सा, कुव्वत गज़ब। ये कुव्वत गज़ब और कुव्वत शहवत इंसान के अंदर अल्लाह ने डाली है, और इसी की वजह से इस इंसान को फरिश्ते से अफजल बना दिया। फरिश्तों में कुव्वत शहवत नहीं है, और अल्लाह ने जो मखलूकात बनाई उसमें अलग अलग कुव्वत है, तो इंसानों की अफजलियत की जो वजह है उसमें ये दो बातें, कुव्वत गज़ब और कुव्वत शहवत। जो आदमी इन दोनों को अपने अकल के ताबे ले आता है और शरीयत के ताबे बना देता है,
इस कुव्वत गज़ब को अकल के ताबे लाकर शरीयत के मुताबिक बना देने का नाम शुजात और बहादुरी है। यूँ समझ लो आसान जबान में कि अल्लाह ने जो गुस्से की ताकत, गुस्से की सिफत आदमी में रखी है, उस पर कंट्रोलिंग पा लेने का नाम शुजात है। हमारे पास अपने गुस्से पर कंट्रोलिंग नहीं है, इसीलिए हमारे यहाँ हादसात होते रहते, चीज़ें फूटती या औरत भागती। गुस्सा आया तो तलाक दे दिया है, कुछ तोड़ दिया। गुस्सा आया तो कुछ फोड़ दिया। तो उस गुस्से को अकल के मुताबिक लाकर शरीयत के ताबे बना देना, उसी को हमारी जबान में कह लो कि गुस्से पर अपना कंट्रोल पूरा आ जाना, इसी का नाम है शुजात। और ये ऐसी नहीं हो जाती, इसके लिए मेहनत करना पड़ता। सहाबा को भी आता था गुस्सा, मेहनत की उन्होंने, हुजूर की सोहबत में रहे, हुजूर की बातें सीखी, तो उनका गुस्सा बदल गया। गुस्से को ख़त्म करना मकसूद नहीं है, ऐसी शहवत को ख़त्म करना मकसूद नहीं है इंसानों से। अगर गुस्सा ख़त्म हो जाएगा तब भी बर्बाद हो जाएगा, और शहवत ख़त्म हो जाएगी इंसान की तब भी बर्बाद हो जाएगा। शहवत जैसे खाने को दिल चाह रहा लेकिन ख़त्म हो गई शहवत, अब खाने को दिल नहीं चाह रहा, धीरे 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 कमज़ोर होगा, मर जाएगा। ये दो कुव्वतें हैं हर आदमी के अंदर। अगर वो आदमी कामयाब है जो इन दो कुव्वतों को दीन के, इस्लाम के, हुजूर के ताबे ले आए, और जो ऐसा ना करे, इसलिए कि जब ये कुव्वतें गज़ब पर कंट्रोलिंग हासिल हो जाता तो वो कुव्वतें गज़ब एतदाल में बदल जाती, मुअतदिल हो जाता। आपने लफ्ज़ सुना होगा, इस्लाम एतदाल वाला मज़हब है, मुअतदिल मज़हब है। न इसमें इफ़रात है, न तफरीद है, न कमी है, न ज़्यादती है। एतदाल कहते हैं बराबरी को। तो जब कुव्वत गज़ब हालत एतदाल में आती है आदमी की मेहनत की वजह से, तो अल्लाह फिर उस आदमी के अंदर अच्छी सिफात पैदा कर देते। उन अच्छी सिफात में से जैसे दिलेरी, बहादुरी, डरता नहीं फिर, ऐसे ही हिल्म, बुर्दबारी, यानी गुस्सा आता है, बदला लेने पर कुदरत मौजूद है लेकिन बदला नहीं लेता, माफ़ कर देता। हिल्म वाली सिफत जो अल्लाह की सिफत है, अल्लाह बंदे में भी डालते, इसलिए हिल्म वाली सिफत हर नबी को दी गई। मेरी और आपकी जो फजीलत हदीस में ना, मैं एक उम्मत ऐसी पैदा करूँगा जिसको अल्लाह ने इल्म भी दिया होगा, हिल्म भी दिया होगा, लेकिन वो मेहनत भी करना पड़ती उसके लिए थोड़ी सी। आज उम्मत के अंदर हिल्म भी नहीं है, गुस्सा आता। हमने एक बार अर्ज किया था कि गुस्सा जो है ना बहुत होशियार है। लोग बोलते हैं ना गुस्से में कर लिया मैंने, उसके पीछे मकसद ये रहता कि भाई गुस्से में मेरी अकल चली गई, लेकिन गुस्सा भी अकलमंद रहता। इसीलिए ताकतवर को गुस्सा आया और सामने कमज़ोर है तो मारता हो, और ताकतवर को गुस्सा आया और सामने उससे बड़ा ताकतवर पहलवान मौजूद है, अब खुद ही मार लेता अपने आप को, अब उसको नहीं मारता। उसको मालूम है कि उसको एक मारेंगे तो अपना क्या हाल होगा, तो गुस्से को भी इतना समझता। तो बहरहाल वो गुस्सा जब अपने कंट्रोल में आएगा तो अंदर आदमी की अच्छी सिफात पैदा होगी, दिलेरी पैदा होगी, शुजात पैदा होगी, हिल्म पैदा होगा, लोगों पर रहम करने का जज्बा पैदा होगा। यह बहादुरी असल। लोग सिर्फ क्या करते हैं, शुजात बहादुरी का लफ्ज़ मशहूर कर दिए कि बस हाथ में तलवार है और बहादुर नहीं, लोगों पर रहम करने का, तरहम का जज्बा, लोगों पर करम करने का जज्बा पैदा होगा। और अगर अपने कुव्वत गज़ब पर आदमी कंट्रोल नहीं पाएगा तो फिर उसमें अच्छी सिफत के बजाय बुरी सिफत आ जाएगी। बुरी सिफत जैसे बुज़दिली, बुरी सिफत जैसे जुल्म, बुरी सिफत जैसे खौफ, बातिल का ले लो, गैरों का ले लो या किसी और का ले लो, ऐसी बेशुमार बुरी सिफात उस आदमी के अंदर आ जाएगी। तो इसीलिए अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, कुरान को भेजा कि अपने अंदर अच्छी सिफात पैदा करो। कुव्वत गज़ब हमने रखी है, उसकी इस्लाह करो, उसको एतदाल पर लाओ। इसीलिए इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आदमी का दिल जो है, दिल दिल से ही सारी दुनिया है। मेरा दिल नहीं बोल रहा है यार नमाज पढ़ने का, एक बोल रहा मेरा दिल बहुत बोल रहा, एक बोल रहा मेरा दिल शादी करने का बोल रहा। अरे सबका दिल ही बोलता ना,
तो दिल क्यों बोलता? बोलता नहीं, वो मैसेज देता दिमाग में। हम लोग बोलते हैं कि मेरा दिल बोल रहा, वो दिल कब बोलता है? वो दिल को बोलने लगाते हैं, कभी शैतान बोलने लगाता, नफ्स बोलने लगाता, कभी फरिश्ता बोलने लगाता। अल्लाह ने हर इंसान के दिल पर फरिश्ता भी मुतय्यन कर रखा है और शैतान और नफ्स भी। अच्छी नेकी का ख्याल, दिल बोल रहा है यार आज कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्चा करते, वो दिल नहीं बोल रहा, वो अल्लाह ने फरिश्ते को इसके दिल फरिश्ते के जरिए इसके दिल में इल्हाम किया कि चल नेकी कर ले, चुनांचे वो अपनी हिम्मत से कर लेता, सवाब पा जाता। कभी दिल बोलता रहे यार चलो आज एक शो मार के आ जाते, दिल बोल रहा बहुत दिन से हो गया यार दिल बोल रहा, ऐसा रहता दिल ही बोलता ना, तो दिल नहीं बोल रहा, वो अंदर दिल के पीछे जो छुपा हुआ है दरवाजे पर नफ्स और शैतान, वो बोल रहा है कि बेटा चल। तो इसीलिए इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने दिल की मिसाल बयान की है जैसे एक किला, किला किला देखे, अब नहीं देखे होंगे तो ड्रामों में देख लिए होंगे बहुत से लोगों ने, किला कैसा रहता है, दरवाजा कैसा रहता। पहले जमाने में किला रहता था, उसमें लोग महफूज रहते थे और उसको दरवाजा रहता था, दरवाजे पर दो पहरेदार रहते जिनका काम ये रहता कि बाहर से आने वालों की जांच करना, चेकिंग करना, वे किससे जा रहे, परमिशन बताओ अंदर जाने की, परमिशन बता देते फिर एंट्री देते कि जाओ, परमिशन नहीं है तो समझ जाती कि दुश्मन है, रोक लेते वहीं पर। जो बादशाह जिनके किले के मुहाफिज मजबूत रहते थे उनके अंदर की रियाया भी महफूज रहती थी, और जो बादशाह सोचते थे कि वे दरवाजों की हिफाजत की क्या जरूरत है, उसको दरवाजे ही नहीं मालूम किले का कहाँ है, कहाँ मुहाफिज लगाना पड़ता, तो फिर ऐसे किले पर दुश्मन अटैक करता और उसको फतह कर लेता। यही मिसाल दिल की भी है, दिल एक किला है, उसके बाहर दो पहरेदार खड़े हुए, एक का नाम है गजब और एक का नाम है शहवत। वो दो पहरेदार खड़े हुए, एक पहरेदार का नाम क्या है? गजब, और दूसरे का नाम शहवत। वहां से हमला होता शैतान का, नफ्स का, कि मुझे दिल के अंदर जाने दे। तो पहरेदार मजबूत है, वो पूछते क्या है इसके अंदर, तो बोलता है इसके अंदर गुनाह का ख्याल है, नाफरमानी का ख्याल है। तो वो कुव्वत गजब चूंकि इसने इस्लाम के ताबे बना लिया, शरीयत के मुताबिक बना लिया, तो अब उन दो पहरेदारों की इस्लाह हुई हुई है, वो कुव्वत गजब उसको रोक देता कि तुम्हें अंदर परमिशन नहीं है जाने की, कुव्वत शहवत भी रोक देता तुम्हें भी अंदर परमिशन नहीं है। चुनांचे जिस मुसलमान की कुव्वत गजब और कुव्वत शहवत की इस्लाह हो जाती फिर वो अंदर से क्योंकि ख्याल ही नहीं आ रहा, तो फिर अब वो सूद भी नहीं खाता, गुनाह भी नहीं करता, बदनजरी भी नहीं करता, इसलिए कि जो दिल बोल रहा था ना, अब वो वहां पहरेदार जो है वो पूछते हैं हाँ किसका ख्याल है, नमाज पढ़ने का, जाओ अंदर। वो अंदर आया फिर अंदर से पैगाम देता, अब वो दिल बोल रहा, तुम्हारे समझ में आ रही कि नहीं, क्या मालूम आ रही समझ में? वो दिल वहां से पैगाम देता, अच्छा पैगाम है, ऊपर जा रहा, अच्छे काम करो। वो कुव्वत गजब और शहवत की इस्लामी हुई, जैसा कि इस वक्त अक्सर इंसानियत का यही हाल है, दीनदार बेदीन मुसलमान गैर मुस्लिम अक्सरों का यही हाल है कि वो कुव्वत गजब और शहवत की इस्लामी, इसलिए बोलते अरे मौली साहब होकर काम कर रहे, अरे फुलां होकर काम कर रहे, दीनदारों के बेदीन है, अरे मुसलमान इतने काम ऐसे कर रहे। तो दीनदारों के बारे में भी लोग बोलते, बेदीनों के बारे में भी बोलते, क्यों बोलते? उसकी वजह यही है कि यहाँ कुछ कमी बाकी है, पहरेदार के साथ कुछ ना कुछ हो रहा, वो अंदर आने दे रहा, अच्छे को भी अंदर आने दे रहा, बुरे को भी अंदर आने दे रहा, रिश्वत भी खा ले रहा, नफ्स बोलता अंदर जान दे बहुत मजा आएगा, तो ख्याल अंदर आ गया, अब ये गुनाह में लग गया, कभी मोबाइल देख रहा, कभी फिल्में देख रहा, कभी बदनजरी, तो ये शैतान। इसीलिए ये कुव्वत गजब और शहवत की इस्लाह जरूरी है। आपने एक जुमला बार बार सुना होगा, हुजूर ने सहाबा के दिलों पर मेहनत की, सुना कि नहीं सुना? हाँ, हुजूर के दिलों, सहाबा के दिलों पर मेहनत की, दिल चीर का मेहनत नहीं की, वो दो पहरेदार जो थे ना उनकी इस्लाह की, सहाबा ने दो पहरेदारों को सुधार लिया, चुनांचे जिंदगी में सहाबा से ऐसे बड़े बड़े कारनामे वजूद में आए बहादुरी के, कि दुनिया दंग है, अकल हैरान है, ऐसा नहीं हो सकता, बोलने पर मजबूर है, लेकिन रिवायत सनद के साथ मौजूद है कि हुआ ऐसा।
हर फील्ड में चले जाओ, हसीन जमील औरतें बुला रही है अपनी तरफ, कोई नहीं है, सहाबा महफूज। जंग के फील्ड में चले जाओ, 60,000 का लश्कर, कितना 60,000, और सहाबा की तादाद सिर्फ 60, कितनी सिर्फ 60, भागे नहीं, इसलिए कि वो दो चीज़ों को बना लिया था, दिल के दिल मजबूत हो गया था कि इनसे कुछ नहीं होता, होता अल्लाह की दास से। लड़ पड़े और लड़े तो फतह भी सहाबा को हुई, 10 सहाबा शहीद हुए, 10,000 दुश्मन वो वासिले जहन्नम हो गए, यानी एक के मुकाबले में 1,000 आ रहे थे, अल्लाह ने फतह दे दी। क्यों हो गया ऐसी, वो बहादुरी कहाँ से पैदा हुई, वो दिलों पर मेहनत थी, वो जो दो पहरेदार बैठे हुए थे, कुव्वत गजब उसकी भी इस्लाह कर ली, कुव्वत शहवत उसकी भी इस्लाह कर ली, अंदर अच्छा अच्छा जा रहा, बुरे को रोक लग जा रहा। मेरे और आपकी इस्लाह नहीं हो पा रही है, इसलिए अक्सर उम्मत गुमराही के रास्ते पर जा रही, इसलिए लोग बयान करते हैं कि उम्मत को लोग गुमराह कर रहे हैं, बातिल ताकतें गुमराह कर रही, ठीक है हो सकता, लेकिन उसी जुमले को बदल दो कि उम्मत खुद गुमराह हो रही है। इसीलिए कयामत में जब शैतान को और इंसान को जमा करेंगे तो शैतान और इंसान इंसान से पूछेंगे तूने गुनाह क्यों किया, तो कहेगा ये शैतान ने, इसने बोला था मेरे को, ये आया था पहरेदार के पास मेरे, ये बोल रहा था चल कर ले मजा आएगा। तो शैतान से अल्लाह पूछेंगे, शैतान उस वक्त कहेगा, हद कुरान की आयत है, वो कहेगा कि मैंने तेरा हाथ पकड़कर नहीं ले गया था गुनाह कराने, मेरे हाथ में तलवार नहीं थी नफ्स और शैतान के, बेटा गुनाह करना था मर डालूंगा, देखो ऐसा है कहीं, फिल्म देखना था गोली से उड़ा दूंगा, जिना करना था मार डालूंगा, कहीं भी नहीं ऐसा, मैंने तो सिर्फ क्या किया था, इसके दिल में ख्याल डाला था। फस्तजब तुम ली, वो कहेगा मैंने तुम्हारे दिल में ख्याल डाला था, वही वहां से तुमने कबूल कर लिया, तुम्हारी गलती है मेरी थोड़ी, अल्लाह दोनों को जहन्नम में डाल देंगे, कहेंगे तुम दोनों यही रहो। तो हम ये अर्ज कर रहे थे कि इन दो की इस्लाह की बहुत जरूरत है, जिससे उम्मत गाफिल है, और उसके लिए अल्लाह ने आमाल दिए थे, इनफरादी आमाल दिए थे, नमाज पाबंदी से पढ़ो, इकामत सलात, अब उस कुव्वत की इस्लाह होगी, कुरान पाबंदी से पढ़ो, अब उसकी इस्लाह होगी, चुनांचे ये आमाल करने से वो कुव्वतें मजबूत हो जाती हैं, तो अब वो शैतान और नफ्स जब आते हैं दिल के पास तो दूर से देखते नहीं भाई ये पहरेदार बहुत मजबूत है, तो बातिल और गुनाह का ख्याल भी डाल नहीं सकते, भाग जाते। तो बहादुरी हम अर्ज कर रहे थे कि बहादुरी किसका नाम है, जब कुव्वत गजब पर आदमी अकल के ताबे बनाकर शरीयत के मुताबिक बना दे उसको, वो बहादुर बन जाता, उसमें अच्छी सिफात आ जाती। कुरान जगह जगह मुसलमानों को बहादुरी पर उभारता है, किस पर उभारता है, बहादुरी पर। एक आयत जो मशहूर है कुरान की, वअईदु लहुम मस्ततअतुम, मुसलमानों से कुरान कहता है देखो जितना तुमसे हो सके उतनी ताकत पैदा करो अपने अंदर, मिन कुव्वत, कुव्वत के जरिए, ताकत के जरिए, कुव्वत और कुव्वत के ज़ैल में जितनी चीज़ें आते अपने अंदर चुस्ती रखो, फुर्ती रखो। ये मौजू नहीं है इस आयत को बयान करने का, हम इस मौजू के तहत बयान कर रहे हैं कि अल्लाह खुद बोल रहे कि अपने अंदर बहादुरी पैदा करो, शुजात पैदा करो। उस जमाने में घोड़े चलते थे, मिर रिबातिल खैल, तो घोड़ सवारी सीखो। तुरहिबून बिही अदुवल्लाहि वअदुवकुम, जब तुम अपने अंदर ये बहादुरी वाली सिफात के तुम्हारे पास असबाब भी है सामान भी है ये जमा करोगे, इससे तुम्हारा दुश्मन डरेगा। अगर हम यहाँ 5 मिनट रुक जाएं इस आयत की थोड़ी सी तशरी, तो यहाँ पर भी हम फेल है। पहली चीज़ जो मुसलमानों के पास होना चाहिए कुव्वत ईमान, उसमें भी फेल। इनके ईमान का सौदा बाजारों में मोबाइल पर यूं बिक जाता, 10,000 के मोबाइल में ईमान का सौदा करता हो सूद, उसको बोलो भी सूद है, बोलता कोई मसला नहीं, गुंजाइश है थोड़ी, मुल साहब आपको नहीं मालूम। जिना करता है बोलता नहीं गुंजाइश है अपने मन से। तो ये ईमान मुसलमान का इस जमाने में चौक चौराहे पर यूं बिक जाता, कैरम बोर्ड पर बिक जाता उसका। क्यों बिक रहा है, इसलिए कि कुछ है नहीं,
ऐसी तैयारी के ज़िम्न में और दूसरी तरफ जाओ तो इस ज़माने में मुसलमानों को अपने अंदर कुव्वत और अपना रुआब बातिल पर डालना है, दुश्मनान इस्लाम पर डालना है, तो हर एतबार की तैयारी, वो तैयारी में ता है, जैसे ता के अंदर है ना, तैयारी के अंदर बड़ी ता, ऐसी छोटी ता मुसलमानों को चाहिए। वो तैयारी कैसे हो, मुसलमान तालीम में सबसे आगे हों, लेकिन रिपोर्ट आती तालीम में भी सबसे पीछे। अगर हिंदुस्तान में या पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों को कुछ करना है तो फिर तालीम में सबसे आगे रहना पड़ेगा। इसलिए कि हर दौर में जब मुसलमानों ने मुसलमानों का बोलबाला था, मुसलमान तालीम में आगे थे। यहाँ पर भी मुसलमानों को गलत फहमी है, तो तालीम झोंक दो अपने आप को कि हर मुसलमान बच्चा वो तालीम के अंदर सबसे आगे हो, उसको सिखाओ, उसको पढ़ाओ। ऐसी तालीम के साथ में तिजारत, इसमें भी ता है। सहाबा की अक्सरियत ताजिर थी, अल्लाह ने रिस्क के 10 दरवाजे बनाए, 10 में से रिस्क जो देते हैं 9 दरवाजे तिजारत के अंदर रखे अल्लाह ने, एक रखा अल्लाह ने जॉब वगैरह दूसरी चीजों में। सारी दुनिया जॉब की तरफ भाग रही, तिजारत पर किसी का फोकस नहीं। हालांकि दुनिया के अंदर हमेशा से बोलबाला उसी का है जो ताजिर है। अरे हिंदुस्तान में किसका बोलबाला है, हुकूमत का बोलबाला है कि हुकूमत के पीछे जो है उनका बोलबाला वो ताजिर है। अमेरिका में चले जाओ, बड़ी बड़ी कंट्रियों में चले जाओ, तो आपको लगेगा कि यहाँ हुकूमत किसी, चाहे जिसकी भी हो, लेकिन उन पर ताकत ताजिरों की है। मुसलमान भी एक ज़माने में बड़े ताजिर थे, अब्दुल रहमान इब्न औफ जैसे। अब मुसलमान ताजिर कैसे है ही नहीं, पहली बात तिजारत का शौक ही नहीं। तो तालीम, तिजारत, तबलीग, वो तबलीगी जमात 100 में 5-10 लोग, हमारे महल्ले में हजारों लोग रहते, मस्जिदवार जमात में कितने, 5 लोग 10 लोग, दूसरे लोग देखते से बोलते क्या है तबलीग वाले बैठे हुए। अरे तबलीग वाले तो हुजूर भी थे, तबलीग वाले तो सहाबा भी थे। तबलीग का मतलब है दीन दूसरों तक पहुंचाने के लिए मेहनत करना, तो ये तो सहाबा भी करते थे, हुजूर भी किया करते थे। तो तबलीग हर मुसलमान का काम है, पूरी उम्मत हर एतबार से मजबूती के साथ तबलीग में लगे, तालीम में लगे, तिजारत में लगे, ये चीज़ों में पूरी फोकस और ताकत के साथ लगेगी, तब हो सकता कुछ तब्दीली आ जाए। और अगर ऐसी गफलत में, तबलीग में भी गफलत, तालीम में भी गफलत, तिजारत में भी गफलत, गफलत का मतलब ये तालीम तो है लेकिन दीन के साथ नहीं है, वो तो शॉट तो मार रहा हो लेकिन बॉल को देखकर नहीं मार रहा, तिजारत तो कर रहा, शॉट तो मार रहा, तालीम तो कर रहा, शॉट मार रहा है नहीं। ऐसी क्रिकेट के अंदर जम से शॉट मारो, बॉल को लगेगी तो छक्का जाएगा, लेकिन शॉट मार रहा उसने सीखा कि जम से मारने का, बोले मौली साहब ने अंधा धुंधा घुमा रहा, बॉल पे लगी नहीं रही, कहाँ से जाएगा। तो ऐसी तालीम तो खूब पढ़ रहा है, तिजारत खूब कर रहा है, बोले मौली साहब ने बोले अब तो खूब कमाने का अपने को, लेकिन क्या है, नमाज छोड़कर, दीन छोड़कर नहीं, तुम शॉट मार रहे। जैसे कि इस जमाने में है कुछ मुसलमान भी ताजिर, शॉट मार रहे लेकिन बॉल को देख कर नहीं मारे, अंधा धुंधा, इसलिए अल्लाह की मदद उठी हुई। तो बहरहाल हम वो मौजू छोड़ दिया था हमने, वो आइदुल मस्तुम क्या मौजू था, वो अल्लाह खुद उभार रहे हैं कि अपने अंदर बहादुरी वाली सिफात पैदा करो जिससे दुश्मनान इस्लाम तुमसे डरे, उसके अंदर हम ये बोल रहे थे। इस जमाने का दुश्मन इनसे डरता, तालीम से डरता है, तिजारत से डरता है और तबलीग से डरता है, तो तुम इस पर फोकस करो, इससे डरेंगे। ऐसी दूसरी जगह अल्लाह ने कुरान के अंदर, या अय्युहन नबी हर्रिज़िल मुमिनीना अलल क़िताल इय्यकुम मिनकुम मियतुन इय्यकुम मिनकुम इश्रूना यग़लिबू, कुरान की एक आयत है जिसमें अल्लाह फरमा रहे हैं, ए नबी जी आप ईमान वालों को उभारिए, हर्रिज़िल मुमिनीन उभारिए इनको, उभारिए के अंदर ये इनमें बहादुरी पैदा कीजिए, और इनको बोलिए कि अगर तुम 100 रहोगे 1000 के मुकाबले में काफी। वो एक आयत वाकये के पस मंजर में, हदीस में देख लो, हदीस में अल्लाह के नबी फरमाते अल मुमिनुल कवी, कवी ताकतवर मोमिन, वो ताकतवर से मुराद वही नहीं है जिसमें बस ताकत ही हो, बॉडी हो नहीं, ताकतवर मोमिन जिसमें आला सिफात जमा हो गई,
वक्त के तकाजे के हिसाब से हर चीज उसके पास है। المؤمن القوي خير احب الى الله, अल्लाह को पसंद भी ज्यादा है, बेहतर भी ज्यादा है। من المؤمن الضعيف, ضعيف कमजोर मोमिन से, बैठा हुआ है ऐदी बन के, कुछ नहीं करता, ना पढ़ता है, ना तबलीग में जाता है, ना तिजारत करता, बस खा रहा, तो फिर ऐसा मोमिन अल्लाह को पसंद नहीं। तो यहाँ पर भी हदीस में उभार रहे कि कवी बनो, ताकतवर बनो, हर लिहाज से अपने अंदर कुव्वत पैदा करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम जिंदगी देखेंगे, अब रबीउल अव्वल का महीना आने वाला है, महीने में सिर्फ रमजान के महीने को खसूसियत है, लेकिन रबीउल अव्वल में हुजूर की विलादत हुई, तो विलादत की वजह से ये महीना दूसरों से बहुत ज्यादा अफजल नहीं हो गया। ये हमारे ज़माने के अंदर रबीउल अव्वल की वो मुख्तलिफ खुराफातें आ जाती, तो बहरहाल रबीउल अव्वल के अंदर हुजूर की विलादत हुई। हुजूर कितने बहादुर और शुजा थे, बचपने के अंदर वाकयात लिखे हैं सीरत की किताबों में। आपकी उम्र गालिबन 21 साल और एक रिवायत में 17 साल की, रोम का आपका सफर हुआ। बुहैरा राहिब एक यहूदी या ईसाई राहिब था, पादरी था, आलिम था, वो शाम के सफर में उसने हुजूर को बुलाया। आप अभी 17 या 21 साल के, और उनके हुजूर के सामने बोल रहा है कि लात और उज्जा की कसम, कुछ पूछ रहा था और कसम दे रहा, लात और उज्जा की कसम देकर कह रहा कि बताओ, जैसे बच्चे से पूछते ना तेरे अम्मी कसम बोल, ऐसा क्या हुआ था। तो कसम से आदमी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी पैगंबर नहीं बनाए गए, अभी उम्र इतनी नहीं हुई, उसके बावजूद उससे कहने लगे, उस आलिम से यहूदी, कि देख मुझे लात और उज्जा की कसम मत दिला, खुदा की कसम ये दोनों मुझे बड़े मबगूज हैं, मैं इनसे नफरत करता हूँ। अपने ऐसा छोटा सा बच्चा कसम दिलाते अल्लाह के अलावा किसी की तो खा लेते, इसलिए कि बहादुरी दिलों से ख़त्म है, शुजात ख़त्म है, वो शुजात अल्लाह पैदा करते हैं, हमने बतलाया कैसे पैदा होती। तो नबी, नबी में अल्लाह वदियात रखते हैं, शुजा बचपन से होते हैं। तो अभी 17 साल के, एक रिवायत में 17 साल के एक मैदान के अंदर एक ऊँट बिदक गया, सरकश हो गया, जैसे अपने यहाँ कहीं कहीं घोड़े रहते हैं ना, वो बिदक जाता तो काबू में नहीं आता, ऊँट को काबू में लाना और ज़्यादा मुश्किल है बनिस्बत घोड़े के। जैसे हाथी बिदक गया तो घूम रहा, मार्केट तोड़ रहा, घर तोड़ रहा, ऐसे ऊँट भी कभी कभी बिदक जाता, उसको काबू पाना बहुत मुश्किल। एक मैदान में ऐसे हुआ, एक आदमी का ऊँट बिदक गया, सब परेशान के क्या करे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 17 साल, मैदान में आए, उस ऊँट को काबू करके ऊँट वाले के हवाले कर दिया। अरे जब ऊँट या घोड़ा बिदकता तो बोलो जाओ जरा पकड़ के दिखाओ, तो बोलता नहीं रे भाई, मरने का थोड़ी अपने को, जो बहादुर रहता वो मैदान में कूदता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहादुरी इस लिहाज से भी, और आप आगे चलेंगे सीरत का मुताला करेंगे तो दिखेगा, हुजूर को नबी बनाया गया, नबूवत मिली, दावत का हुक्म हुआ कि मक्के वालों में मुशरिकों को समझाओ, हुजूर दावत दे रहे। दावत देने के बाद अब जब मुशरिकीन की तरफ से हुजूर पर हमले शुरू हुए, उसका हम अंदाजा नहीं कर सकते, कोई गालियां दे रहा, कोई मार रहा, कोई कीचड़ उछाल रहा, कोई थूक रहा। हमने कहा ना वो कुव्वत गज़ब वो पूरी शरीयत के मुताबिक हो चुकी, आप सब्र कर रहे कि अल्लाह का हुक्म है। हुजूर कमज़ोर नहीं थे, असल में हमारे ज़माने में लोग क्या समझते, हुजूर को और मौली साहब को या किसी ऐसे दीनदार को देखते तो सोचते हुजूर भी कमज़ोर थे, नहीं, हुजूर के इतना बहादुर कोई नहीं था। हज़रत अली फरमाते हैं बदर के अंदर जब 300 का लश्कर, 313 थे, हुजूर ने रात भर दुआएं की, जंग शुरू हुई, और मैदान जंग के अंदर जब हम सब, हजरत अली की बहादुरी के किस्से मशहूर है, वो खुद फरमाते हैं जब हम पर थोड़ी सी हैबत तारी हो गई, घबराहट थोड़ी सी तारी हो गई कि हम 313,000 का लश्कर क्या बनेगा, तो आदमी भी पीछे को मुड़ता है, तो फरमाया हम जब पीछे मुड़ते तो हमें हुजूर आगे नजर आते, तो हम सब सहाबा जो जितने थे वो पनाह लेते थे हुजूर की पीठ के पीछे कि हमारा अमीरुल मोमिनीन, हमारा सरदार ये सबसे आगे, हुजूर खड़े होते। हुनैन की जंग हुई जहां काफिरों का गलबा हो गया मुसलमानों पर, तीर और तलवारें और नेजे चल रहे, सहाबा पीछे हट गए। एक सहाबी से किसी ने पूछा, हमने सुना पीछे हट गए थे हुनैन में,
बच्चों को हुनैन मालूम नहीं होगा, बदर मालूम है सबको, हुनैन नहीं मालूम, खंदक नहीं मालूम, बस वो तबलीग वालों को मालूम होगा और बड़े बड़े कुछ दीनदार होंगे। बाकी पूछना बाद में, अरे मौल साहब बोल रहे थे खंदक किसको बोलते, क्या मतलब खंदक, कई मुसलमानों की पस्ती की अलामत है कि अपनी दीन की बातें नहीं मालूम। तो हुनैन के अंदर हुजूर पर हमला हो गया, हुजूर सहाबा फरमाते हैं हम पीछे हट रहे हैं और हुजूर में इतनी बहादुरी के हुजूर आगे बढ़ रहे हैं, जबान पे अल्फाज जारी, अनन नबीला कजीब अना इब्नुल मुत्तलिब, कि मैं हकीकी नबी हूँ, झूठा नहीं हूँ, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा यानी उनका पोता हूँ। हुजूर बहादुर थे, बहादुरी की सिफत हुजूर के अंदर थी, तो ये पता चला हम हुजूर के मानने वाले हैं, तो पता ये चला कि हमें बहादुरी भी होना चाहिए, बुजदिली नहीं होना चाहिए, बुजदिली ईमान वाले की मौत है। तो हुजूर से सीखो, हुजूर की, इसलिए सहाबा से भी सीखो। कुरान कहता है अशिद्दुहुम अलल कुफारी रुहमाउ बैनहुम, नक्शा खींचा कि खबरदार सहाबा पर उंगली नहीं उठाना। ये सहाबा की सिफात सुनो, अशिद्दाउ अलल कुफार, ये क्या है, काफिरों के मुकाबले में बड़े तेज तर्रार ताकत वाले, रुहमाउ बैनहुम, आपसी मामला आता तो नरम पड़ जाते, सेटलमेंट कर लेते, हमारे उल्टा हो गया, आपसी मामले, हम नहीं डरते किसी से, नहीं। इसलिए ये ईमान वाली सिफत, वही कुव्वत गजब और कुव्वत शहवत, इस पर मेहनत नहीं हो रही है तो फिर शैतानी वसाविस का हमला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से रुकाना एक पहलवान था, मशहूर पहलवान, उसके बारे में लिखा है कि उस जमाने में चटाई जो होती थी वो खाल की होती थी, खाल, ऊंट की खाल, उसको चटाई बनाते थे, तो जिस चटाई पर बैठ जाता ना उसको लोग खींचते ना खींच नहीं पाते, 10-15 लोग भी मिलकर खींचते तो वो खाल जो होती थी ऊंट की वो फट जाती थी, लेकिन रुकाना पहलवान वहीं के वहीं रहता था। अंदाजा लगाओ कितना ताकतवर होगा। हुजूर ने इस्लाम की दावत दी कि आजा इस्लाम कबूल कर ले, बरहक मजहब है, मैं अल्लाह का नबी हूँ। उसने कहा ठीक है इस्लाम कबूल करेंगे, पहले आ जाओ कुश्ती के मैदान में। अपने को बोले तो आ जाओ मौल साहब कुश्ती के मैदान, नहीं वो अपनी फील्ड नहीं हो, फील्ड में तकसीम कर दिए दीन को। हुजूर ने कहा ठीक है भाई, दीन के खातिर सब, जैसे कुश्ती का मैदान होता, लगा कुश्ती का मैदान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा नहीं 3 मर्तबा पटक दिया उसको, उस पहलवान को जिसके डंके बजते थे, उस पहलवान को अपनी शुजात, तो हुजूर ऐसे नहीं थे हमारे जैसे कमजोर, हमारे जैसे हर एतबार से कमजोर, दिल भी कमजोर, बदन भी कमजोर, नहीं, ताकतवर मजबूत, बहादुरी अंदर से भी और बाहर से भी। अल्लाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर वदीयत की थी, फिर नमूना बनाया कि हुजूर जैसे बनो, तुम्हारी बहादुरी शुजात भी हुजूर जैसी होनी चाहिए थी। तो आप सीरत के वाकयात उठाकर देखेंगे तो सहाबा आपको दिखेंगे हुजूर जैसे बन गए। एक जगह अब्दुल्ला बिन जुबैर या फिर हजरत जुबैर रजी अल्लाह, नाम बोल रहा मैं सहाबी का, 175,000 का लश्कर, कितना, इन्होंने अपनी घोड़े को एड़ लगाई, हाथ में तलवार ली, ये कोने से वो कोने पर पहुंच गए अकेले, फिर वो कोने से ये कोने पर आ गए। अरे सफों को चीरते हुए तुम बोलेंगे इसमें कौन सी बहादुरी है, हम भी पहली सबसे वहां पहुंच जाते, वहां से यहाँ नहीं, दुश्मनों के बीच में खड़े हैं, हाथ में तलवार है और घोड़े पर सवार, और यहां से वहां तक ये जरा सा खौफ नहीं कि हमारा क्या बनेगा, इसको कहते हैं बहादुरी अंदर से हर एतबार से मजबूत। इसलिए एक वाकया है कुरान के अंदर, लेकिन उसकी गुंजाइश नहीं है, तालूत और जालूत का वाकया है कुरान के अंदर, उसको हम बाद में अर्ज कर देंगे बहादुरी पर। तो पता ही ये चला, खुलासे कलाम ये निकला कि हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हर एतबार से अपनाना है, तो एक उसमें से ये है कि अपने अंदर बहादुरी और शुजात भी पैदा करना है। शुजात और बहादुरी नीरी ताकत सप्लीमेंट लगा लेना इसका नाम नहीं है। शुजात और बहादुरी अल्लाह ने जो एक अंदर बदन में कुव्वत रखी है, कुव्वत गजब और शहवत, उसको दुरुस्त करने की मेहनत करना, उसकी दुरुस्त करने की मेहनत हमारे जमाने में कहाँ करेंगे।
बयान तो कर दिए कि ठीक है शुजात आना चाहिए, ये तो बतला दिए कि ये चीज घर में आना चाहिए, पता भी बताओ कहाँ मिलेगी, तो काम आसान हो जाएगा। शुजात कहाँ हासिल करेंगे, आमाल है शुजात वाले, तो आमाल करना दुश्वार हो रहा। शुजात हासिल करने का तरीका या तो हमारे इस जमाने के अंदर आसान है, अल्लाह के रास्ते में निकलो, तबलीग के अंदर निकलो, किसी शेख से बैठ हो जाओ, खानकाही निज़ाम को मजबूती से पकड़ लो, तालीम जिसका कोई मुसलमानों में अता पता नहीं दीन की तालीम का, किसी आलिम से राबता करके वह हासिल करो, अपने आप का तज़किया करो। जब तज़किया हो जाएगा तो फिर चाहे तबलीग के ज़रिए, चाहे खानकाह के ज़रिए, चाहे किसी और ज़रिए आमाल करके, कुरान और हदीस के ज़रिए, कि जब तज़किया हो जाएगा, और तज़किये के लिए ये बात तय है कि बग़ैर आदमी किसी से जुड़े तज़किया नहीं होता, आदमी अच्छा नहीं बनता। अगर ऐसे अच्छे बन जाते थे तो फिर कुरान नाजिल हो जाता था, हुजूर नहीं आते थे। कुरान आ गया और उसके बाद गैब से आवाज़ आ जाती थी कि भैया कुरान है इस पर अमल करो, नहीं हुजूर से जोड़ा, इनसे जुड़ो और सीखो, वो सिलसिला चलता था ऐसे जुड़ने का कि एक इंसान दूसरे इंसान से जुड़ता था, एक खराब दूसरे अच्छे से जुड़ता था तो वो भी अच्छा बन जाता था। चिराग से चिराग जलता ना, एक जलता हुआ चिराग है, तुमको भी चिराग जलाना है, अपना चिराग ले जाओ, मोमबत्ती ले जाओ, यूँ लगाओ कि अंदर भी रोशनी होगी, तो बुझे हुए चिराग से रोशनी नहीं होती। अब हम सब बुझे हुए चिराग आपस में बात कर रहे हैं कि रोशनी करने का है, कहाँ से होंगी रोशनी। इसलिए जहाँ रोशनी है तबलीग के अंदर, जहाँ रोशनी है खानकाह के अंदर, जहाँ रोशनी है तालीम के अंदर, जहाँ रोशनी है उससे जाकर जुड़ो, रोशनी होगी, बातिन रोशन हो जाएगा, और उसके बाद हमारे कुव्वत गज़ब की, नफ्स की, शैतान की इसलाह हो जाएगी, फिर दीन पर इस्लाम पर चलने में मज़ा आएगा, दिल के अंदर बहादुरी पैदा हो जाएगी, दिल से बातिल का खौफ निकल जाएगा, दिल में आमाल दीन की मोहब्बत पैदा हो जाएगी, और यही मोमिन का मतलूब और मकसूद है। मोमिन का मतलूब और मकसूद यही है कि वह अल्लाह का मुती और फरमाबरदार बन जाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे 100% चलने वाला बन जाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सब को कुरान के मुताबिक, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक 100% चलने वाला बनाए। अल्लाह कही सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए, गलती कोताही को अपने फ़ज़्ल से मुआफ़ फरमाए।